Hello everyone, welcome to Lukman IAS. Today we are going to have the Hindu analysis of 8th August 2020. So let us see which are the important articles that had that are important for our examination. So yesterday we have seen that there was, let's say, monetary policy review by RBI, Monetary Policy Committee. And again, the editorial on today's, let's say, page number 6 regarding that news. And then some important, let's say, news regarding prelims perspective. So let us see one by one for mains perspective first. So this is the article relating to RBI monetary policy review. So let us try to understand what is given in the article. So in first part, the article is talking about what the monetary policy committee, let's say, decisions have been taken. Humne dekha hai ki yesterday we have seen that its policy rates were kept unchanged for now because of, let's say, rising inflationary trends and declining economic activity at present. So that's why the RBI is being cautious. At the same time, the Monetary Policy Committee recognized the primacy of supporting a recovery. It was necessarily mindful of its inflation targeting mandate. ठीक है, तो अभी देखते हैं कि present situation क्या है, facts क्या है. For example, June CPI inflation reading of 6.1%, that is, let's say, above the mandated medium term goal of 4% plus minus 2%. ये जो RBI का mandate है inflation को target करने का, और उस पर हम बोल सकते हैं कि 4% plus minus 2%, तो ये अभी 6% के ऊपर चला गया है. ठीक है, तो mandate के ऊपर चला गया है. One of the reason is that a spike in food prices as well as cost push pressures from higher transport fuel and raw material prices were combining to obscure the inflation outlook. ठीक है, तो क्या reasons है? तो food prices high हो रही है because of, let's say, high transport fuel and raw material prices. So RBI expects the rural economy to turn into a robust recovery because of, let's say, agriculture. अगर अभी जो भी हार्वेस्ट होगा खरीफ क्रॉप का, तो अच्छा हो सकता है बिकॉज ऑफ, लेट से, मोर देन एवरेज रेनफॉल टिल नाउ बिकॉज ऑफ साउथ वेस्ट मॉनसून. ए डिटोरिएशन इन कंज्यूमर सेंटिमेंट इन द सेंट्रल बैंक जुलाई सर्वे अंडरमाइंस द प्रोस्पेक्ट्स ऑफ मोर ब्रॉड बेस्ड रिवाइवल इन डोमेस्टिक डिमांड. सो बेसिकली द सर्वे टेकन बाय द आरबीआई इन जुलाई मंथ, इट इज सेइंग दैट द डोमेस्टिक डिमांड इज स्टिल डाउन. Okay, so there is no, let's say, signs of recovery or growing domestic demand, and that is again the, let's say, sign of declining economic activity in the economy. External demand faces headwinds, so wo bhi kam hai external demand because of, let's say, world economy in a recession and as a global trade shrinks. Theek hai, to world economy bhi recession mein hai और ग्लोबल ट्रेड भी कम हो चुका है, कॉन्ट्रैक्शन हो चुका है. सो दैट्स व्हाई द एक्सटर्नल डिमांड इज आल्सो लेस एंड देयरफॉर द एक्सपोर्ट एक्टिविटीज फ्रॉम इंडिया आर आल्सो लेस. फाइन, सो दैट्स व्हाई द गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू, लेट्स से, फोकस ऑन अनटैंगल द ट्विस्ट हिंडरिंग द फ्लो ऑफ क्रेडिट. यानी कि इसका मतलब ये है कि कुछ स्ट्रक्चरल ब्लॉकेजेस होते हैं जहाँ पे क्रेडिट स्मूथली फ्लो नहीं होता है, वहाँ पे आरबीआई फोकस कर रहा है. एट द सेम टाइम, लेट्स से, वारी लेंडर्स, जो बैंक्स या बैंकर्स जो है, दे आर लिटिल बिट कॉशियस टू लेंड मोर बिकॉज दे फील दैट ड्यू टू कोविड-19 इम्पैक्ट देर कैन बी, लेट्स से, डिफॉल्ट ऑन रीपेमेंट ऑफ लोन्स बाय द, लेट्स से, बोरोवर्स, सीवियरली स्ट्रेस्ड बोरोवर्स. तो ये तीन फैक्टर पे आरबीआई जो है वो ज़्यादा फोकस रख रहा है. और ये कहाँ से दिखाई देता है हमें? द रीस्ट्रक्चरिंग दैट हैज़ बीन अलाउड रिजोल्यूशन ऑफ द अर्लियर, लेट्स से, स्ट्रेस्ड एसेट्स एंड एनहांस गोल्ड लोन प्रपोजल्स मूटेड बाय आरबीआई एक्नोलेज द शेयर स्केल ऑफ पैंडमिक्स डिवास्टेशन ऑन फिनांसेस ऑफ फर्म्स एंड हाउस होल्ड्स. तो ये सारा जो है ये डेवलपमेंट है. ठीक है, हमें ये डेवलपमेंट को फॉलो अप करना है, राइट. So that we are able to understand in which way the Indian economy is moving. ठीक है, तो economy ऐसे patches में नहीं समझ में आती है, rather we need to understand the trend. ठीक है, तो हम ये trend अच्छे से ध्यान रखेंगे, analysis करेंगे and some supporting facts.
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको सीपीआई इन्फ्लेशन का फैक्ट्स पता होना चाहिए, या फिर मॉनिटरी स्टांस क्या था इस वक्त में, और आरबीआई इज फोकसिंग ऑन विच थिंग्स, तो ये भी आपको पता होना चाहिए. एनी हार्म टू फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिस्क अंडरमाइनिंग द इकोनॉमी एज होल. सो वी नो दैट फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, मैक्रो इकोनॉमिक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर लेट से ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. फाइन, तो ये फॉलोअप रखेंगे हम. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट आर्टिकल, लेपर्ड पोचिंग हाईएस्ट इन उत्तराखंड एंड महाराष्ट्र. दिस वॉज स्टडी बाय ट्रैफिक इंडिया. ठीक है, तो ट्रैफिक एक इंस्टीट्यूशन है, उसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे. व्हाट द पेपर और द स्टडी इज टॉकिंग अबाउट, उसका नाम क्या है, टाइटल्ड स्पॉटेड इन इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड ए पीक इन टू ऑन गोइंग पोचिंग एंड इलीगल ट्रेड ऑफ लेपर्ड्स इन इंडिया. तो ये स्टडी का नाम है. द स्टडी इज सेइंग दैट हाइएस्ट नंबर ऑफ पोचिंग वॉज ऑब्जर्व इन स्टेट्स ऑफ उत्तराखंड एंड महाराष्ट्र. टोटल नंबर ऑफ लेट से डेथ ऑफ लेपर्ड्स 747 इन दिस 4 ईयर पीरियड, और उसमें जो है वो 596 वेयर लिंक टू इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड एंड पोचिंग. तो ये कहीं ना कहीं एक कॉज ऑफ कंसर्न है हमारे कंजर्वेशन मेजर्स के लिए. अमंग ऑल डेरिवेटिव्स फाउंड इन इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड, स्किन इज लेट से मोस्ट इन डिमांड प्रोडक्ट, अकाउंटिंग फॉर 69% ऑफ ऑल सीजर्स. ठीक है, तो क्लॉज, टीथ और बोन्स तो होते ही है, बट स्किन सबसे ज़्यादा जो है इन डिमांड है इंटरनेशनल मार्केट में. सो अबाउट ट्रैफिक, ये एक आपको प्रीलिम्स के लिए इम्पोर्टेंट है, ट्रैफिक के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन, बिकॉज इन प्रीलिम्स एग्जामिनेशन देर हैज़ बीन ऑलवेज लेट से वन इंटरनेशनल बॉडी लार्जली रिलेटेड टू लेट से एनवायरमेंट वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन इज बीइंग आस्क्ड एवरी ईयर. ठीक है, तो कोई तो भी एक नई बॉडी पूछ लेते हैं हर बार. तो ट्रैफिक, इट इज़ द वाइल्ड लाइफ ट्रेड मॉनिटरिंग नेटवर्क लीडिंग नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग ऑन ट्रेड ऑफ वाइल्ड एनिमल्स एंड प्लांट्स. इट वॉज फाउंडेड इन 1976 एज अ स्ट्रेटेजिक अलायंस ऑफ WWF एंड IUCN. ठीक है, तो इनका ये एक अलायंस, एक जॉइंट एफर्ट्स है. दिस नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन basically works in research and development field. It involves research, publication of reports, projects, education and outreach and advocacy program. Its headquarters is located in Cambridge, United Kingdom, UK. Fine. तो ये basic information है, इसके ऊपर इस तरीके से question आपको आ सकता है prelims में regarding traffic. Yes, it is non-governmental organization. Joint efforts of WWF and not sites. Rather, it is WWF and IUCN. So, International Union of Conservation of Nature. तो ये IUCN जो है वो और WWF, इन दोनों का joint effort है. Cambridge, United Kingdom, ये headquarter बराबर है. That's why the answer is 1 and 3. Moving on to next article, India to take part in Caucasus 2020 in Russia. So, what is this Caucasus? It is, let's say, a strategic command post exercise in Russia. And now Russia has, let's say, invited India along with China, Pakistan and other member states of SCO, Shanghai Cooperation Organization, which is political and as well as, let's say, political, economic as well as strategic cooperation organization. So, jisme Central Asian countries bhi hai. Fine? So a small tri-service contingent will take part from on behalf of India. This exercise to be held in Astrakhan. तो ये एक सिटी है साउदर्न रशिया में. इट इज लेट से लाइंग ऑन द बैंक्स ऑफ वोल्गा रिवर, जो मेजर रिवर है रशिया की. इट ड्रेन्स इन टू कैस्पियन सी. तो इसका लोकेशन आप देख लीजिए, आपको बेसिक चीज़ें तो पता ही होनी चाहिए, कैस्पियन सी एंड लेट से एडजॉइनिंग कंट्रीज. तो ये देखिए, ये रशिया है, यहाँ से वोल्गा जो है रिवर आ रही है, वोल्गा ग्रैड, ये एक सिटी है, और यहाँ पे अस्त्राखान है. यू कैन सी दैट वेरी मच नियर टू कैस्पियन सी. नाउ फॉर आवर प्रिलिम्स पर्पस, ये तो पता ही होना चाहिए करंट अफेयर्स का, बट बेसिक इन्फॉर्मेशन लाइक विच कंट्रीज बॉर्डर कैस्पियन सीज. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कजाकिस्तान बॉर्डर कर रहा है, रशिया बॉर्डर कर रहा है, थर्ड इज अजरबैजान, राइट, एंड फोर्थ इज ईरान, एंड फिफ्थ इज तुर्कमेनिस्तान. ठीक है, तो उज्बेकिस्तान नहीं है, उज्बेकिस्तान की ये बॉर्डर रही, तो इट इज़ नॉट हैविंग बॉर्डर विथ कैस्पियन सी. तो ये पांच कंट्रीज आपको पता होने चाहिए, दोज आर हैविंग बॉर्डर विथ
कैस्पियन सी। तो आपको ये इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है प्रीलिम्स में, विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री डज नॉट शेयर इट्स बॉर्डर विथ कैस्पियन सी। तो अभी हमने देखा कि रशिया है, तुर्कमेनिस्तान है, अजरबैजान है, बट उज्बेकिस्तान नहीं है। फाइन। तो व्हेन वी टॉक अबाउट क्वेश्चंस रिलेटेड टू मैपिंग, तो आप ये फॉलो कीजिए, डेली आधा घंटा जो है मैप बेस्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस होनी चाहिए। इसलिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो भी स्टूडेंट जो फर्स्ट टाइम प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, सो दे नीड टू डू मैप रीडिंग। मैप रीडिंग क्या होता है, जैसे कि आप डेली इवनिंग को सारा स्टडी होने के बाद, ठीक है, जब आपको बोर हो जाता है ये सारा पढ़ाई करके, देन सम इंटरेस्टिंग स्टडी कैन बी डन। तो आपके पास जो भी ऑक्सफर्ड जो स्टूडेंट एटलास जो होगा, तो वो एटलास में ओपन करना है, एक कोई भी मैप लेना है, जैसे कि वर्ल्ड समझो नॉर्थ अमेरिका का फिजिकल मैप है। ओके, सो वी नीड टू स्टडी द फिजिकल मैप ऑफ नॉर्थ अमेरिका। तो आधा घंटा उसको रीड करना है। व्हाट वी हैव टू डू इज जस्ट ऑब्जर्व द मैप। ओके, तो आपको जो विजुअल मेमोरी होता है वो बहुत ही स्ट्रांग होता है, ठीक है। सो विजुअल मेमोरी पूरे मैप में आपको दिखाई देगा कि ये लोकेशन यहाँ पे, ये रिवर ऐसे जा रहा है, यहाँ पे ड्रेन कर रहा है, दीज हिल्स आर लोकेटेड अलॉन्ग द वेस्टर्न मार्जिन, दीज हिल्स आर लोकेटेड अलॉन्ग द ईस्टर्न मार्जिन, एंड देर आर सम प्लेट्यूज लोकेटेड इन बिटवीन। तो ये सारे लोकेशंस आपको मैप पे मार्क करने हैं, वहाँ पे आप हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है, आप शॉर्ट नोट्स बना सकते हो, स्टिकी नोट्स आप वहाँ पे चिपका सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से डेली आधा घंटा आप क्या कर सकते हैं, ट्राई टू डू मैप रीडिंग ऑफ वन सिंगल मैप। आप ये डेली करोगे तो ऑलमोस्ट 2 महीने में आपका सारा जो है एटलास पूरा अच्छे से तैयार होगा। एंड देन अगेन वी कैन रिवाइज रिवाइज रिवाइज, बिकॉज एवरी ईयर मैप बेस्ड क्वेश्चंस विल बी देयर, एटलीस्ट 2 क्वेश्चंस ऑन द मैप मार्किंग, ठीक है। तो आपको अगर अच्छे से मैपिंग पता होगा, प्लेसेस पता होगी, रिवर्स पता होगी, माउंटेन्स पता होंगे, डेजर्ट्स पता होंगे, देन यू विल बी एबल टू लेट से इजीली मार्क करेक्ट आंसर इन योर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है ज्योग्राफी की स्टडी करने के। फाइन। सो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट आर्टिकल। सो द आर्टिकल, यस वी कैन ऐड इट एज अ मिसलेनियस पार्ट, फिर भी एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको करंट अफेयर्स से होनी चाहिए, एंड वी कैन यूज इट इन अदर एस्पेक्ट्स ऑल्सो। फॉर एग्जाम्पल, ये जो अराकोनॉमिक्स की बात कर रही है यहाँ पे इस न्यूज़ में, लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड द कॉन्टेक्स्ट हियर। रॉकफेलर फाउंडेशन हैज सेलेक्टेड हैदराबाद बेस्ड नॉन प्रॉफिट नांदी फाउंडेशन फॉर द फूड विजन 2050 प्राइज। द रिकग्निशन फेचेस द प्राइज मनी ऑफ 2 लाख डॉलर्स, ठीक है। तो अवार्ड रिकग्नाइज द एप्लीकेशन ऑफ अराकोनॉमिक्स मॉडल इन रीजन्स ऑफ अराकू, वर्धा एंड न्यू दिल्ली। ओके, तो ये अराकोनॉमिक्स क्या है, तो ये देखते हैं। इट इज़ न्यू इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक मॉडल दैट इंश्योर्स प्रॉफिट फॉर फार्मर्स एंड क्वालिटी फॉर कंज्यूमर्स थ्रू रीजनरेटिव एग्रीकल्चर, ठीक है। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है ट्राइबल फार्मर्स ऑफ अराकू रीजन फॉर द वर्ल्ड क्लास कॉफी दैट दे आर प्रोड्यूस्ड, एंड इट वॉज लॉन्च्ड इन पैरिस इन 2017, एज वेल एज फॉर द हाई कार्बन लैंडस्केप ट्रांसफॉर्मेशन दे डिड इन ओवर 955 विलेजेस, देयर बाय प्लांटिंग 25 मिलियन ट्रीज इन अराकू वैली, ठीक है। तो अराकू वैली, अराकू रीजन जो है आंध्र प्रदेश का, हम बोल सकते हैं ईस्टर्न घाट्स में एक हिल स्टेशन है। तो वहाँ पे उस रीजन में जो ट्राइबल पीपल है उन्होंने ये एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का एक मॉडल वहाँ पे डेवलप किया है विद द हेल्प ऑफ दिस नांदी फाउंडेशन, एंड देयरफॉर दिस इज नाउ कॉल्ड एज अराकोनॉमिक्स। तो इसको आप कहाँ पे यूज़ करेंगे, आइदर आपको प्रीलिम्स में डायरेक्ट पूछा जाएगा या फिर आप एसए में यूज़ कीजिए इसको। सो वेन एवर द क्वेश्चन इज टॉकिंग अबाउट सस्टेनेबल डेवलपमेंट, एग्रीकल्चर, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, इकोनॉमिक्स और लेट्स से ग्रीन इकोनॉमिक्स की जहाँ पे बात होती है, तो वहाँ पे आप इसको यूज़ कीजिए, ठीक है। अराकोनॉमिक्स एक टिपिकल वर्ड है, जैसे करंट अफेयर्स से ये सारी चीज़ें आपको रिलेट करने आनी चाहिए जो भी आपका बेसिक सिलेबस है। तो हम जब ग्रीन इकोनॉमी की बात करते हैं तो आप इसको ऐड कीजिए, जहाँ पे भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात होती है आप ये एग्जाम्पल दीजिए। फाइन। सो दिस वॉज रिगार्डिंग अराकोनॉमिक्स। ये तो करंट अफेयर्स से आपको नांदी फाउंडेशन के बारे में पता होना चाहिए, बिकॉज ऑफ लेट्स से वेरी वेल
वी कैन से द पायलट प्रोजेक्ट्स इन अरकू, वर्धा एंड न्यू दिल्ली. फाइन, तो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आर्टिकल. आरबीआई सेट्स अप पैनल फॉर स्ट्रेस्ड लोन्स रिजोल्यूशन नॉर्म्स. तो एक कमिटी, एक्सपर्ट कमिटी, उन्होंने अंडर चेयरमैनशिप ऑफ वेटरन बैंकर केवी कामत टू मेक रिकमेंडेशंस ऑन द नॉर्म्स फॉर रिजोल्यूशन ऑफ कोविड-19 रिलेटेड स्ट्रेस लोन्स. तो अभी कोविड-19 का जो पीरियड चल रहा है, तो हमें पता है कि काफ़ी स्ट्रेस लोन्स तैयार होने वाले हैं बिकॉज ऑफ लेट्स से नॉट एबिलिटी ऑफ बिजनेस और कॉरपोरेट्स टू रीपे दीज लोन्स ऑन टाइम, एंड देयर विल बी लेट्स से लॉस मेकिंग entities also, therefore these will be stressed loans, and how to let's say resolve these stressed loans, तो उसके regarding जो norms होंगे वो recommend करने के लिए एक committee RBI ने बिठाई हुई है. 30 days में वो उसका recommendations देने वाले हैं. IBA, Indian Banks Association will function as secretariat to committee. Okay, तो इस तरीके से prelims में भी आपको question committees से related आ सकता है. रिसेंटली कंस्टिट्यूटेड एक्सपर्ट कमेटी, तो पर्पज़ वहाँ पे पूछा जा सकता है. ठीक है, तो या तो आपको ये नाम भी पता होना चाहिए, अंडर चेयरमैनशिप ऑफ केवी कामत. फाइन, तो अगर आपको एग्जैक्टली नहीं पता है तो ये आंसर करने में मुश्किल हो सकता है, कोविड-19 रिलेटेड स्ट्रेस्ड एसेट्स और स्ट्रेस्ड लोन्स. फाइन, सो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट आर्टिकल. लोया जिरगा टू डिसाइड द प्रिजनर रिलीज बिगिंस. सो इंटरनेशनल रिलेशंस से रिलेटेड न्यूज़ है ये. लोया जिरगा इज़ बेसिकली ए ग्रैंड असेंबली ऑफ मोर देन 3,000 रिप्रेजेंटेटिव्स फ्रॉम अराउंड द कंट्री. बेसिकली इट इज़ हैपनिंग इन अफगानिस्तान. लोया जिरगा इज़ हाईली रिस्पेक्टेड ट्रेडिशनल कंसल्टेटिव बॉडी ऑफ अफगानिस्तान. ठीक है, तो ट्रेडिशनल कंसल्टेटिव बॉडी ऑफ अफगानिस्तान, तो ये एक गवर्नमेंट की बॉडी नहीं है, रादर एक इनफॉर्मल कंसल्टेशन, डेलिब्रेशन, डिस्कशन के लिए एक बॉडी उनकी पहले से ही चलती आ रही है, उसको बोला गया है लोया जिरगा. सो इट इज 3-day लोया जिरगा दिस नाउ बीइंग कंडक्टेड टू डिसाइड ऑन फ्रीइंग अबाउट 400 तालिबान फाइटर्स कन्विक्टेड फॉर सीरियस क्राइम्स इंक्लूडिंग मर्डर एंड अबडक्शन. तो इंडिया ऑफिशियल स्टेटमेंट सेड दैट इट वुड सपोर्ट अशरफ गनी गवर्नमेंट ऑन द इशू. बेसिकली द गवर्नमेंट इज नॉट इन फेवर ऑफ कंडक्टिंग सच लोया जिरगा, सो इंडिया सपोर्ट्स द गवर्नमेंट स्टांस. हावेवर दिस इज इंटरनल मैटर एंड देयरफॉर इंडिया इज लेट्स सेइंग दैट इट इज इशू इंटरनल टू अफगानिस्तान, तो उसमें इंटरफेरेंस नहीं करेगा. फाइन, तो अगर एक ऐसा वर्ड पूछा जाता है लोया जिरगा इज रिलेटेड टू विच ऑफ द फॉलोइंग, तो आपको पता होना चाहिए कि ये अफगानिस्तान में एक इनफॉर्मल कंसल्टेशन बॉडी है, कंसल्टेटिव बॉडी है, ट्रेडिशनल कंसल्टेटिव बॉडी. फाइन, सो दीज वेयर सम इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स फ्रॉम टुडेज द हिंदू न्यूज़पेपर. फॉर फर्दर इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग एडिटोरियल डिस्कशन क्लासेस वेर इन इनडेप्थ एनालिसिस ऑफ ऑल दीज आर्टिकल्स इज डन बाय अंसारी सर एंड टीम, यू कैन कॉन्टैक्ट लुकमान आयस. थैंक यू.